तो ये है वर्लपूल का वॉशिंग मशीन जो ठीक तरह से अभी काम नहीं कर रहा है, इसमें कुछ प्रॉब्लम है। तो इसे हम अभी बनाएंगे एक कूलर वाला, बड़ा वाला जो कूलर होता है। इस डब्बे को बाहर निकाल देंगे, निकालने के बाद इसको चारों ओर से काट देंगे। एक ओर से कटा हुआ ही है तो चारों ओर से काट देंगे। इधर पे एक पंखा लगाएंगे, जो टेबल फैन का पंखा होता है वो घर में है। और हनीकॉम्ब पैड जो होता है वो तो ऑनलाइन पे मिल ही जाता है। और जो वाटर पंप है, वाटर पंप मैंने पहले से ही ख़रीद के रखा हुआ है। तो दोस्तों आप लोग बताइए, अगर इसको हम कूलर बनाते हैं तो ये कैसे चलेगा, कमेंट करके बताइए ये कैसे रहेगा, अच्छा होगा, बनाए या नहीं बनाए। और वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।